खांसी का घरेलू इलाज। नंबर 1, 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू और अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिए। नंबर 2, गुड़ को पीसकर उसमें आधे प्याज के छोटे छोटे टुकड़े मिलाएं और रोज 2 से 3 बार खाएं। नंबर 3, पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबालें। ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच करके पिए। नंबर 4, 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिए। नंबर 5, दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करें। नंबर 6, सर्दी खांसी से बचने के लिए रोज 1 गिलास पानी में 5 से 10 पत्ते तुलसी के, अदरक और लौंग को उबाल के उसका काढ़ा बनाकर रोज पिए। इससे सर्दी खांसी से राहत मिलेगी।